स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड। कार्बन मोनोऑक्साइड की केमिकल प्रॉपर्टीज क्या हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड जो गैस है ये पॉइजनस गैस है। कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है जी, हार्मफुल गैस है। इसको हम लिखते हैं CO, कार्बन मोनोऑक्साइड। ये इसका फार्मूला है, केमिकल फार्मूला है इसका। और ये जो है ऑर्डरलेस गैस है, इसकी कोई स्मेल नहीं है और इसकी कोई टेस्ट नहीं है, यानी टेस्टलेस है। और ये जो है कलरलेस गैस है। इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज हम देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि जब ये मेटल ऑक्साइड के साथ रिएक्ट करती है तो क्या होता है। मेटल ऑक्साइड, रिएक्शन विद मेटल ऑक्साइड, इसके कुछ रिएक्शंस हम देख लेंगे। जैसे हम देखते हैं जी कि आयरन ऑक्साइड के साथ, जैसे हम देखते हैं फेरिक ऑक्साइड है हमारे पास, Fe2O3, फेरिक ऑक्साइड इसे हम कहते हैं। क्यों फेरिक ऑक्साइड कहते हैं कि इसमें जो आयरन है इस पे पॉजिटिव 3 ऑक्सीडेशन स्टेट है आयरन की, और ऑक्सीजन की जो है वो -2 है, और ये आपस में क्रॉस हो जाती हैं, तो इसलिए हम लिखते हैं Fe2O3। ठीक है जी। तो इसलिए आयरन की अगर ऑक्सीडेशन स्टेट पॉजिटिव 3 हो तो हम उसे फेरिक बोलते हैं, और अगर आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट पॉजिटिव 2 हो तो हम इसे फेरस बोलते हैं। ठीक है, ये चीज याद होनी चाहिए। तो फेरिक ऑक्साइड जो है जब ये कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ रिएक्ट करता है, कार्बन मोनोऑक्साइड गैस के साथ जब फेरिक ऑक्साइड जो है रिएक्ट करेगा तो क्या होगा कि, और किस तरह से रिएक्ट करेगा कि यहाँ पे इसे हीट करना होगा, हमें इसको हीट करना पड़ता है। तो जब ये रिएक्ट करेगा तो हमारे पास क्या आ जाएगा जी, आयरन जो है आ जाएगा, आयरन फ्री स्टेट में आयरन आ जाएगा, और उसके बाद जो है हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है वो बन जाएगी CO2, कार्बन डाइऑक्साइड गैस हमारे पास आ जाएगी। आयरन जो है वो सॉलिड स्टेट में आ गया। यहाँ आप देख सकते हैं कि आयरन पॉजिटिव 3 ऑक्सीडेशन स्टेट से 0 ऑक्सीडेशन स्टेट में आ रहा है। इट मीन कि आयरन की जो है वो आयरन जो है वो आयरन की क्या हो रही है जी, रिडक्शन हो रही है। तो हमें क्या पता लगा कि कार्बन मोनोऑक्साइड जो है, कार्बन मोनोऑक्साइड में रिड्यूसिंग प्रॉपर्टीज भी हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड रिड्यूसिंग प्रॉपर्टीज भी एग्जिबिट करती है। ठीक है जी। तो यहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड ने आयरन को जो है वो पॉजिटिव 3 ऑक्सीडेशन स्टेट से 0 ऑक्सीडेशन स्टेट में जो है रिड्यूस कर दिया है। इस तरह से हम मजीद भी रिएक्शन देखेंगे। जैसे हमारे पास और भी कुछ मेटल ऑक्साइड हैं, जैसे हमारे पास जिंक ऑक्साइड है, ZnO, जिंक ऑक्साइड है, सॉलिड स्टेट में होगा ये हमारे पास। और जब ये कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ रिएक्ट करेगा, कार्बन मोनोऑक्साइड गैस जो है इसके साथ जब ये रिएक्ट करेगा, मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ कार्बन मोनोऑक्साइड गैस, और जब ये इसके साथ रिएक्ट करेगा तो हमारे पास क्या आ जाएगा जी, कि जिंक जो है वो 0 ऑक्सीडेशन स्टेट में आ जाएगा, जिंक। और उसके बाद हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड गैस आ जाएगी, CO2 गैस आ जाएगी। जिंक जो है सॉलिड स्टेट में आ जाएगा। यहाँ पे जिंक जो है ये पॉजिटिव 2 ऑक्सीडेशन स्टेट में है, और ऑक्सीजन भी -2 ऑक्सीडेशन स्टेट में है। दोनों एक दूसरे को बैलेंस कर देते हैं, तो इसलिए हम लिखते हैं ZnO। ठीक है जी। तो पॉजिटिव 2 ऑक्सीडेशन स्टेट से जिंक जो है 0 ऑक्सीडेशन स्टेट में आ रहा है। तो हमें पता लगा कि कार्बन मोनोऑक्साइड यहाँ पे एज अ रिड्यूसिंग एजेंट के तौर पे एक्ट कर रहा है, यानी कि क्या कर रहा है जी, ये रिड्यूस कर रहा है, खुद इलेक्ट्रॉन दे के खुद ऑक्सीडाइज हो रहा है और किसी दूसरे सब्सटेंस को जो है ये रिड्यूस कर रहा है। ठीक है। इसी तरह से कॉपर ऑक्साइड के साथ क्या होगा, CuO, कॉपर ऑक्साइड है, सॉलिड स्टेट में हमारे पास। जब ये रिएक्ट करेगा कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ, कार्बन मोनोऑक्साइड को मैं यहीं से कॉपी कर लेता हूँ, कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ, कार्बन मोनोऑक्साइड गैस के साथ जब ये कॉपर ऑक्साइड रिएक्ट करेगा, और हमें हीट करना पड़ेगा, इन तीनों केसेस में हमें हीट करना पड़ेगा। इसके लिए मैं सिंबल ये यूज कर रहा हूँ विच मीन के हीटिंग दे रहे हैं हम इसे। तो हमारे पास कॉपर जो है ये 0 ऑक्सीडेशन स्टेट में आ जाएगा, पॉजिटिव 2 से 0 ऑक्सीडेशन स्टेट में आ रहा है, यानी कॉपर क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है, और कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है वो हमारे पास आ जाती है CO2, कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है वो हमारे पास आ जाती है। अब हम इस इक्वेशन को बैलेंस कर लेते हैं। यहाँ पे चूंकि इसको बैलेंस करने के लिए मुझे, चूंकि आयरन 2 है तो मुझे यहाँ पे 2 ऐड करना होगा। इसी तरह जो है कार्बन ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए मुझे यहाँ पे 3 लगाऊंगा, तो यहाँ पे भी मैं
3 लगाऊंगा तो कार्बन भी बैलेंस हो गए और ऑक्सीजन भी जो है वो बैलेंस हो गए। इसी तरह से यहाँ पे ये दोनों इक्वेशंस जो है ये बैलेंस हैं। अब हम देखेंगे कि जब रिएक्शन कार्बन मोनोऑक्साइड जब नॉन मेटल के साथ रिएक्ट करता है, रिएक्ट करती है जब गैस कार्बन मोनोऑक्साइड गैस, तो क्या होता है जी। ठीक है, इसको हम यहाँ पे देख लेंगे कि रिएक्शन विद नॉन मेटल्स। नॉन मेटल्स में हम सबसे पहले हैलोजन्स की बात करेंगे, यानी ग्रुप 17 जो है पीरियोडिक टेबल में, जिसमें हमारे पास फ्लोरीन है, क्लोरीन है, ब्रोमीन है, इनकी मैं सिंबल लिख रहा हूँ, आयोडीन है, ये सब जो है ये हैलोजन्स हैं। ठीक है, इनके साथ जब रिएक्शन होता है कार्बन मोनोऑक्साइड का, तो क्या होता है जी कार्बन मोनोऑक्साइड का। सबसे पहले हम देखते हैं कि कार्बन मोनोऑक्साइड जो है गैस जो है कार्बन मोनोऑक्साइड, ये जब क्लोरीन के साथ रिएक्ट करेगी, क्लोरीन गैस है Cl2 गैस, तो हमारे पास आ जाएगा जी COCl2। इसको हम कहते हैं कार्बोनाइल क्लोराइड या फॉस्जीन गैस, हम इसे बोलते हैं फॉस्जीन गैस, या फिर हम इसे कहते हैं कार्बोनाइल क्लोराइड, ठीक है। ये जो है ये बहुत पॉइजनस गैस है, इसको जो है वार में भी यूज किया गया है और ये बहुत ही जो है पॉइजनस गैस है। तो कार्बोनाइल क्लोराइड भी हम इसे कहते हैं या फिर हम इसे कहते हैं फॉस्जीन गैस कहते हैं। अच्छा, इस केस में हमें सनलाइट की ज़रूरत होगी कि क्लोरीन जो है कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ सनलाइट की मौजूदगी में जो है वो रिएक्ट करेगा, सनलाइट। ठीक है, इसी तरह से जब कार्बन मोनोऑक्साइड, बल्कि इसको मैं मज़ीद नीचे करके आपको दिखा दूं कि कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है जी, कार्बन मोनोऑक्साइड जो गैस है ये जब हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करेगी तो क्या होगा, H2। हाइड्रोजन के साथ जब ये रिएक्ट करेगी, हाइड्रोजन भी गैस है, तो इस केस में हमें कैटलिस्ट की ज़रूरत होगी। यानी कैटलिस्ट क्या होते हैं कि जो खुद तो रिएक्शन में हिस्सा नहीं लेते मगर रिएक्शन की स्पीड को बढ़ा देते हैं। जैसे हमारे पास इधर जो कैटलिस्ट होंगे वो है जी जिंक ऑक्साइड, ठीक है, जिंक ऑक्साइड या फिर क्रोमियम ऑक्साइड Cr2O3, ठीक है, और टेम्परेचर जो है हम देंगे इसको 450 टू 500 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर और 200 एटमॉस्फेयर प्रेशर जो है हम इसको प्रोवाइड करेंगे। एटमॉस्फेयर जो है ये प्रेशर को मेजर करने की यूनिट है। तो जब इतना प्रेशर हम देंगे तो हमारे पास जो प्रोडक्ट आ जाएगी वो क्या आ जाएगी, मिथेनॉल, CH3OH, इसको कहते हैं जी मिथेनॉल, और ये जो है लिक्विड स्टेट में हमारे पास आ जाएगी, लिक्विड स्टेट में हमारे पास मिथेनॉल आ जाएगी। तो इस तरह से हमने देखा कि जो कार्बन मोनोऑक्साइड गैस है इसमें रिड्यूसिंग प्रॉपर्टीज हैं। ये जो है मेटल ऑक्साइड को रिड्यूस कर देती है फ्री मेटल की फॉर्म में, ठीक है जी, फ्री मेटल्स आ जाती हैं हमारे पास, और इसीलिए हम कार्बन मोनोऑक्साइड को जो है मेटल एक्सट्रैक्शन में भी यूज करते हैं। उसके बाद हमने देखा नॉन मेटल के साथ जो रिएक्शन है कार्बन मोनोऑक्साइड का, इसमें हमने देखा कि क्लोरीन के साथ किस तरह से रिएक्ट करती है। क्लोरीन जो है ये हैलोजन फैमिली से है, और उसके बाद हमने देखा कि हाइड्रोजन के साथ। तो यहाँ पे मैं 2 लगा दूंगा, इक्वेशन भी जो है वो यहाँ पे बैलेंस हो जाएगी। तो इस तरह से आज हमने क्या पढ़ा जी कि केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड।